جلسے میں جہاں 10-20 ہزار لوگ رہتے ہیں تو وہاں 100-200 لوگ آتے رہتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں, اس لیے اس کی طرف توجہ نہیں رہنی چاہیے کہ کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے. سامنے 100-200 لوگ بیٹھے رہے ہیں, یہی بہت بڑی بات ہے. آپ جان رہے ہیں کہ کوٹا کی سرزمین میں یہ سب سے پہلا جلسہ تھا اور آج یہاں کی زمین مسکرا رہی ہے کہ زندگی میں پہلی بار سیرت کی مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد ہوا. تو آپ بھلے ہی 2-4 ہزار کی تعداد میں آ رہے ہیں مگر اس پہلے جلسے میں شریک ہونے کے لیے مجھ کو لگتا ہے کہ کروڑوں اللہ کے فرشتے ہوں گے جو اس سجدے پہ اتر کر. تو آس پاس کے لوگ بھلے ہی ناز نہ کریں مگر کولہا کے جتنے لوگ ہیں تمام مرد اور عورتیں سبوں کو دعا تک شریک رہ کر اپنی تقدیر بھی مسکرانا چاہیے کہ آج ہمارے گاؤں میں نیتاؤں کی بارات ہے, فرشتوں کی بارات آئی. آج صرف تقریر نہیں سن رہی, صرف نعت نہیں سن رہی, آج ان فرشتوں کے ساتھ رہ کر برسہا برس کے لیے برکتوں کا سامان کر. اور سب سے قیمتی گھڑی ہوتی ہے جب آخر میں دعا ہوتی ہے, اس دعا تک شریک رہیں, چونکہ 2-4 گھنٹے ذکر کرنے کے بعد اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کچھ مانگے. دنیا کے دوسرے سخی 2-4-10 بار آپ کو دیں تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں, بار بار آپ اس سے مانگے, مگر اللہ اس جواد اس روف رہی کلام ہے جو مانگنے سے خوش ہوتا ہے. اور اچانک صرف مانگنا نہیں, پہلے ذکر کرنا ہے پھر مانگنا. اگر کوئی چاہتا ہو کہ میری دعا قبول ہو جائے پہلے وہ تلاوت کرے پھر دعا مانگے. حضور نے فرمایا ہے کہ جب بھی قرآن پڑھو اللہ سے مانگو. آخر زمانے میں ایک ایسی قوم آئے گی جو قرآن پڑھنے کے بعد دوسروں کے سامنے آتا ہے, اس لیے حضور فرماتے ہیں کہ جب بھی قرآن پڑھو اللہ سے مانگو. جب بھی اللہ سے کچھ مانگنا ہو 2 رکعت نماز پڑھو پھر اللہ کے سامنے آتا ہے, اور جب جب واعظ و نصیحت 2-4 گھنٹے ہو جائے پھر اللہ سے مانگو. جمعہ کے دن جو خطبہ جمعہ ہوتا ہے اس میں پہلے خطبے کے اخیر میں کہا جاتا ہے بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم, اللہ تعالی ہمارے لیے اور تمہارے لیے اس قرآن میں برکتیں عطا کریں. اور دوسرا جب خطبہ ہوتا ہے اس خطبے کے اخیر میں کہا جاتا ہے کہ اللہم اعز الاسلام والمسلمین, اے اللہ مسلمان اور اسلام کو عزت عطا کرو. وَخْزُلْ مَنْ خَزَلَ دِينَ مُحَمَّدْ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ اسے رسوا اور ذلیل کر جو تیرے محبوب کے دین کو رسوا کرنا چاہتا ہے. یعنی پہلے اللہ کی تسبیح پھر شہادت پھر واعظ و نصیحت پھر اخیر میں دعا. آپ دیکھتے ہوں گے جب خطیب خطاب ختم کرنے والا ہوتا ہے اخیر میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جو کچھ میں نے کہا اسے قبول فرما, ہم سبوں کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. چونکہ یہ بزرگوں کا دستور ہے کہ پہلے ذکر ہوتا ہے پھر دعا ہوتا ہے. جب 5 گھنٹے آپ نے نعت سنی تقریر سنی اللہ کا ذکر کیا
तो अब दुआ की कबूलियत की खड़ी है। जो लोग जाते हैं चूंकि वो मेला देखने के लिए आते हैं तो आए मेला देखा चला गया, आए नाथ सुनी चला गया, एक घंटा रहे एक तकबीर सुनी चला गया, तो वो चला गया बस वो रहमतों से दूर हो गया। जो यहाँ अखीर तक बैठा रहा वो समझ लें कि मुकम्मल रहमतों की बारिश में शराबोर हो। इबादत समझ कर भी हमारे शहबाज भाई ने क्या कहा कि बावजूद जलसे में बैठा करें, तब वो आदमी भागे गए। तो ये तो जलसे में जलसे के आदाब में दाखिल, अगर आदमी पाक साफ होकर बावजूद होकर बैठते हैं, और यहाँ तो आदमी स्टेज पर बैठ के फायरिंग करता रहता है, इस कदर गंदी फायरिंग करता है कि तकरीर का अगला जुमला नहीं आता, क्योंकि इस कदर गैस भर जाता है। जाहिर सी बात है जो खाता पीता रहता है वो हमेशा गुटखा पान बीड़ी मसाला तंबाकू बीड़ी, अब क्या होगा उसका तो गैस फॉर्म हो। महफिल में आने से पहले से आज सारी चीज़ों को साफ करके मुँह हाथ साफ के वजू करके तब बैठना चाहिए ताकि गैस फॉर्म भी कम हो। जहाँ फरिश्ते रहते हैं अब वहाँ पे बैठकर गंदी बातें करना और गंदी चीज़ों का इस्तेमाल करना बहुत बुरी बात है। जलसे की रूहानियत ख़त्म हो गई, ये एक मेला बन गया। सीरत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस सीरत के हवाले से दो चार बातें गौर से सुन सकें, और इस नाम की कॉन्फ्रेंस बड़ी कम होती है। सीरत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस बहुत कम होती है। बहुत बहुत मौला जमील हाफिज़ जमील साहब और उनके साथी गांव के सारे आलिम, उन्होंने बड़ी सोच समझ कर ये कॉन्फ्रेंस रखी। देखिए वो बाइक कितना तेज़ी से चला रहा है, भाग रहा है, लगता है कि जिंदगी में कभी बाइक नहीं चलाया। अदब नहीं जानता मजलिस का, लोग वहाँ बैठे हुए हैं तकरीर हो रही है, नहीं जानवर की तरह गाड़ी स्टार्ट करना चल रहा, बदतमीज और बेहूदा कहेंगे। हिंदुओं का तरीका जब मस्जिद देखता है तो बाइक को घसीट कर हाथ से दूर तक ले जाता ताकि उसकी आवाज मस्जिद के नमाजों के कान तक न जाए। ये मुसलमान का बच्चा है, मुसलमान के बच्चे का चेहरा दिखा दिया कि जानता क्या जिक्र हो रहा है, तो तकरीर हो गई। अब साहब वो उसको बाइक बहुत दूर तक ले जा करके स्टार्ट कर रहा, जाना ही है अगर तो हाथ से बगैर स्टार्ट के दूर तक ले जाना चाहिए ताकि आवाज डिस्टर्ब न हो। जुमा के दिन जब तकरीर शुरू होती है मेंबर पे इमाम साहब चले जाए, वहाँ तो आजान सानी का जवाब नहीं देना है, चुप रहना है, चूँकि खिताब दाना अजान में हुजूर का नाम सुनकर दूसरी अजान जब इमाम साहब मेंबर पे बैठ गए थे, अजान सानी में हुजूर का नाम सुनकर अंगूठा चुमना मना, चूँकि वहाँ खामोश रहना फर्ज़ है। दूसरे को ये कहना कि चुप रहो मत बोलो ये कहना भी हराम, चूँकि सब पर खामोश रहना फर्ज़ है। यह है आदाब खिताब, यह है वाज़ो नसीहत, नसीहत का एहतराम। अब इमाम मेंबर पे बैठ गए, अब खिताब हो रही है, अब कुरान शरीफ की आयतों की तिलावत हो रही है, अब रसूल पाक की हदीस पढ़ी जाने वाली है। ये वाज़ो नसीहत का एहतराम है कि न अज़ान सानी का जवाब देना, न किसी को चुप रहने के लिए अपनी तरफ से कहना है, खामोश रहना सब पर फर्ज है। अब चूंकि ये जलसा ये तकरीर ये वाज जुमा के खुतबा की तरह नहीं है, लेकिन इन कबीला एक ही है, वहां भी वाज़ो नसीहत है मकसद, यहां भी वाज़ो नसीहत ही मकसद, इसलिए उस तरह का एहतराम नहीं कि चुप रहें और बिल्कुल खामोश रहें बदल हाथ ना हिलाएं, ऐसा नहीं। अलबत्ता एहतराम यही कि बाज होता रहे तो गौर से सुनते रहे, और जबान अल्लाह ने दी है तो जबान से अल्लाह की तस्बीह व तहमीद और तकबीर बयान करते हैं, यानी जब भी हदीस सुने तो अंदर से एक आवाज आनी चाहिए सुभान अल्लाह क्या मेरे मुस्तफा का फरमान। जब सरकार तो यहाँ की जिंदगी के हवाले से कोई वाकया सुने तो जबान से निकले सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह क्या मेरे मुस्तफा का किरदार है।
तो यह जबान भी तस्बीह पढ़े, कान भी गौर से हुजूर की सूरत और सीरत के बारे में सुने, फिर अल्लाह से जब दुआ करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में जन्नत तो देगा ही, दुनिया की भी मुसीबतों की जड़ें कट जाएंगी। आज सारे लोग दुखी हैं, सारे लोग मुसीबत में पड़े हैं, सबों को आराम चाहिए, सबों को सुख चाहिए, सब अंदर से सब दुखी है। जिसके पास 50 करोड़ रुपया है वो भी दुखी है, जिनके पास 5 रुपया नहीं है वो भी दुखी है, सब लोग दुखी है। 5 रुपया नहीं है वो अगर दुख में है तो समझ में आने वाली बात है, लेकिन जिनके पास 5 करोड़ रुपए है वो क्यों रोता है, वो क्यों हॉस्पिटल में रात गुजारता है, वो क्यों उनके उनका घोरा चेहरा काला हो रहा है फिक्र से, उसकी नींद क्यों उड़ गई है। एक मजदूर अगर जहर खा के मर जाए तो चलो ठीक है, मामूली कमाई थी, बाल बच्चे को पालना मुश्किल था, इलाज करा था कैसे, कपड़ा खरीदता कैसे, तो 200 रुपए कमाता था और चूल्हे में डालता था, चलो उन्होंने जिंदगी से झुंझला के जहर खा के मर गया। लेकिन पटना का वो अरबपति जो अमेरिका यूरोप से घूम के आया है, हम जैसे करोड़ों आदमी कश्मीर घूमने नहीं जाते, डल झील नहीं जाते, ऊटी देखने नहीं जाते, बरेली अजमेर नहीं जाते, पैसा नहीं आता, लेकिन जिनके पास इतना पैसा है कि एक आज थाईलैंड, अगले साल मलेशिया, आने वाला साल फ्रांस की राजधानी पेरिस, यानी जो इंडिया में नहीं घूमता है, हर साल 2 महीने का पैकेज बना के इंडिया से बाहर घूमने जाते हैं। अब कितने पैसे हैं जो 5 लाख रुपया सिर्फ टूर के नाम पे खर्च करेगा। हम लोग तो 5 लाख महीना ही नहीं कमाते, 5 लाख साल में नहीं कमाते हैं जो नौकरी करता है। 40,000 महीना है मौलाना आरिफ, अबुल कासिम 40,000 महीना है, 40,000 महीना को ओके, हम भी उसी पोस्ट पर, हमारी तनख्वाह 41,000 महीना है, 41,000 पर महीना को जोड़ लीजिए 12 साल, 12 महीने में कितना होता है, कितना अजमल भाई, कितना हो 12 चौके 38, 12 480, 4,80,000 होता है, 5 लाख मान के चलो, तो 5 लाख हम लोग नौकरी करें, ये तो जलसा हो रहा है, ये तो ऊपरी आमदनी हो गई, मगर असल बेस आमदनी तो वो नौकरी वाली हो, तो ये ऊपरी वाली को छोड़ दीजिए ना, सब फरीद थोड़ी है, जो कमाता है 40,000 महीना बहुत बड़ी बात है, और आजकल तो 10,000 रुपये की नौकरी के लिए आदमी मारे मारे फिरता है। अब साल भर ये कमाएंगे तो होगा 5 लाख, अब 5 लाख ये जमीन खरीदेंगे, मकान बनाएंगे, सीमेंट वाले का पैसा देंगे, मिट्टी वाले का पैसा देंगे, साहब इलाज करवाएंगे, बच्चों के स्कूल की फीस देंगे, कि वो अमेरिका घूमने के लिए जाएंगे। अब बताएं कि वो कितना बड़ा मालदार है जो हर साल 5 से लेकर 10 लाख रुपये से बाहर घूमने के लिए रख देता है अलग से, कि इस बार अमेरिका जाना है, अगले साल लंदन जाना है। अभी 1 साल पहले पटना में, पटना का व्यापारी जो जौहरी था, वो 2-4 दिन पहले ही बाहर से घूम के आया था, बीवी और बच्चों समेत, अरबों में खेलने वाला, जिनका मकान जब मैंने फोटो में देखा तो दंग रह गया कि पटना जैसी बिहार की राजधानी में इतना वसी खत्ते जमीन पर शानदार मकान, जैसे कि लगता है कोई मिनिस्टर का बंगला हो, और जिनका पटना में 2-4 दुकानें हैं हीरे जवाहरात का, बाहर से घूम के आया, लेकिन एक भी अखबार में खबर आई कि उन्होंने रात में अपनी बीवी को शूट कर दिया, खुद गोली मार लिया, अपने बेटे को मार दिया, अपनी बेटी को गोली मार दिया, दिन के 10 बजे तक जब दरवाज़ा नहीं खुला तो उनका दरबान सब हिलाया, नहीं खुला तो उनके दूसरे भाइयों को फ़ोन किया, सब रिश्तेदार जमा हुए, सब ने दरवाज़ा तोड़ा, पुलिस की मौजूदगी में तो देखा अंदर में पूरा रूम खून से भरा हुआ, एक रिक्शा चलाने वाला जहर खा के मर गया। चलो समझ में बात आ रही है, मुसीबत ज़्यादा था, जिंदगी से झुंझला के जहर खाए, लेकिन वह खरबों में खेलने वाला जो मैल है उनके हाथ का 10-20 लाख रुपया, वो क्यों जहर खा के मर गया, वो क्यों गोली मार लिया अपने आप, वो क्यों गोली मार दी अपनी बीवी, वो क्यों गोली मारा अपने बेटे को, कोई बेटे को मारता है क्या, बस तो नहीं पूरा परिवार उजाड़ लिया उस समय, वही 2-4 लोग थे, इतना करोड़ों का मकान था, करोड़ों की दुकान थी, और वही 4 लोग थे, एक बेटा, एक बेटी, एक बीवी, एक अपना, उसको कौन सी मुसीबत आई,
खाने की, पीने की, पहनने की, क्यों गोली मारी? सारा हिंदुस्तान सहम गया जब ये खबर फैली सुबह। इसका मतलब ये निकला कि मुसीबतों के प्रकार अलग अलग होते हैं। कोई दाना पानी रोटी के लिए परेशान है, कोई इज्जत और स्टेटस बचाने के लिए परेशान है, अलग अलग मुसीबतें होती हैं। मुमकिन है कि उनकी बीवी की तरफ से कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो गया हो जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर पाता हो, क्योंकि आजकल जब पैसा फ्री में मिलता है ना तो बहुत सब दिमाग में खुराफात मचलता रहता है। अजमेर में मुजाविर लोगों को देखिए, उनका कई हजार बेटा जेल में बंद था, क्योंकि वहाँ मेहनत तो कर रही थी, तो गांव देहात का आदमी है जो बेचारा 8 घंटे हल चलाता है, 12 घंटे दुकान में बैठता है, जो बेचारा साहब कारोबार करने के लिए जलील जगह खड़ा होता है, मेहनत का पैसा उसकी कदर होती है। फ्री में पैसा आ जाए, गुटखा खाएगा, वो शराब पिएगा, घूमेगा, छोकरीबाजी करेगा। तो अजमेर का मुजाविर, अरे आओ यहाँ नाम लिखाओ रजिस्टर। अब अनजान आदमी कोई चला जाए तो नाम अजमेर आया है, गरीब नवाज के आस्थानी में आया, नहा, नाम लिखो, लाओ 100 रुपये लो, यहाँ चलो वहाँ चलो, आप चादर लो, 200 रुपये यहाँ गिराओ, 500 रुपये वहाँ गिराओ, अरे चादर जबरदस्ती हाथ चादर डाल दिया, ये बाबा इसको देख लीजिए, केस मुकदमा इसका हल कर दिए, इसके बच्चा दे दीजिए, इसकी बेटी दे दीजिए, इसका मकान दे दीजिए, बहुत परेशान कर आया, लाओ लाओ 50 रुपये लाओ। यानी जो डेली फ्री में इतना कमाता हो और उसका बेटा क्या करेगा, वो छोकरीबाजी नहीं करेगा, क्या करेगा? जिसका बाप ठेला चला के कमाता है, जिसका बाप 8 घंटे हल चला के पैसा कमाता है, जिनका बाप 12 घंटे दुकान में रह के पैसा कमाता है, उस पैसे की कदर उसकी बीवी भी करती है, उसके बच्चे भी करते हैं, वो खुद कदर करता है। लेकिन जिसका बाप फ्री में कमा लेता है तो बस वो यही करेगा, इधर उधर छेद मारेगा, उधर छेद मारेगा, शराब पिएगा, जुआ खेलेगा, मौज मस्ती करेगा। हजारों बच्चे अजमेर के मुजाविर के जेल में बंद हैं, मुफ्त का पैसा हरामपुरी, गुंडागर्दी और छोकरी बाजी। पीर साहब के बेशुमार बच्चे सिर्फ गुटखा खोरी और जुआबाजी और शराब, क्योंकि पीर साहब को पैसा मिलता है फ्री का पैसा मिलता है। कुछ लोगों को छोड़ छोड़ मौलाना साहब आ गए, 2 घंटा खिताब करेगा, अभी 3 घंटा बैठना है, अभी आप 3 घंटा बैठना पड़ेगा, अभी बैठेगा आप 3 घंटा भी नहीं बैठेगा, 3 घंटा नहीं बैठेगा, जाइए हम 30 मिनट में खत्म करते हम चले जाएंगे, ना ना आज नहीं बैठेंगे, 2 बजे तकरीर का टाइम होता है हमारा, हमसे अगर 2.5 घंटे की तकरीर सुननी है तो 10 बजे बैठाइए, 12:30 बजे खत्म। अभी धनगावा में परसों मैंने खिताब किया लगभग 2 घंटे की तकरीर, आप मौजूद चलो उसमें, यानी समय 10 घंटे की तकरीर मैंने 2 घंटे में किया, पूरा बनियान जुब्बा और जैकेट सब शराबों तक पसीने से, क्योंकि 1 मिनट मैंने कुछ स्टॉप नहीं किया। अभी मैं तकरीर यहाँ शुरू कर रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, वहाँ मैंने बात ही नहीं किया, वहाँ तो खतबा पड़ा और शुरू हो गया, आँख बंद करके मैंने 10 घंटे की तकरीर मैंने किए 2 घंटे में। कल की रात मैंने 3 घंटा मैंने तकरीर की, कल की रात में वहाँ पे 22 के पास कमोबेश राजू शुरिया के साहबजादे आने वाले थे परसों भी और कल भी, वो आए नहीं, उनका दौरा इस बार का मनसूख हो गया, तबियत खराब हो गई, तो कल भी बड़ा मजमा था, परसों भी था, तो मैंने और दोनों जगह मेरी दावत थी, उसको वहाँ लगभग पौने 3 घंटे खिताब करना पड़ा कल की रात, वरना सब पूरा जलसा ही गुजर गया, मगर लोग बैठे रहे और पूरे पौने 3 घंटे सिर्फ सरकार राजू शुरिया के हवाले से गुफ्तगू हो गई। तो अभी तो आज तो 3 घंटा नहीं बोलूँगा, चूँकि आज हमको 2 बजे बैठाया गया, मैं नहीं बोलूँगा, कल हमको बैठाया था परसों वहाँ 10 बजे, मैंने बोला था 2.5 घंटा, कल बैठाया हमको वहाँ पे 11 बजे, तो हमने तकरीर किया जा करके 2 बजे तक, और अभी हमको 2 बजे बैठाए हैं, और हम सिर्फ 30 मिनट बोलेंगे, उसके बाद अख्तर भाई पढ़ेंगे, शहबाज भाई पढ़ेंगे, बहुत सारे लोग हैं, सिर्फ 30 मिनट बस, गौर से सुनेंगे, गौर से सुन। हाँ अब मैं अच्छा चलिए 3 घंटा हो या 30 मिनट हो, गुफ्तगू अगर दिल में उतर जाए तो वही बहुत बड़ी चीज़ है। सुभान अल्लाह, तकरीर होती है अपनी ज़िंदगी में कुछ तब्दीली ला लेना, अपनी सोच सीधी करने के लिए, अपने अहवाल अच्छे करने के लिए, ये मकसद जलसा होता है। जो 4-10 हज़ार लोगों में 5 आदमी अगर अंदर से परफेक्ट हो गए और हुज़ूर की सुन्नत पे अमल करने का अहद कर लिया, तो 50 खरब का मकान बनाना उतना बड़ा काम नहीं है जितना बड़ा काम 5 आदमी का मुस्तफा का गुलाम बनना। इसी इरादे से जलसा होता है,
तो 4-10 लोग नेक बन जाए, अंदर से हिल के परफेक्ट मोमिन हो जाए, यही मकसद होता है जलसा। अल्लाह तबारक व तआला इस जलसे के फैजान से इस गांव और आसपास के लोगों को बहुत दिलों तक मालामाल फरमाए। मैं सिर्फ 2-4 हदीस पढ़ूंगा, उससे पहले ये बात मैं मुकम्मल कर दूं कि आखिर मुसीबतों के अलग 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 टाइप होती है। कोई जहर खा के मर रहा, कोई ट्रेन की पटरी में कट के मर रहा। आपको यकीन नहीं आएगा, अफसाना नहीं, मैं चेन्नई में रहता था आज से 20 साल पहले। मेरे पास एक नौजवान आया, जिस नौजवान का चेहरा आज भी मेरे सामने खोबर, इतना गोरा, इतना खूबसूरत शकीलो जी और इस कदर तंदुरुस्त के साथ